A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum dosto. Muffin ek bar phir aap logon ki khidmat mein hazir hai. Dosto, aaj ki jo meri video hai wo MGT501 human resources management ki assignment number 1 ke hawale se hai. To aaiye hum log apni assignment ki taraf chalte hain. Isme hame ek case diya gaya hai aur case kuch aise hai ki a US based well renovated textile company situated in Pakistan hires some employees from 5 different countries other than Pakistan. Company jo hai matlab unhone Pakistan ke andar textile business start kiya and they are hire their employees from different 5 countries. HR manager of the company knows that the newly hired employees are highly qualified and a good fit for company. Ke jo employees hain they are very high qualified and fit for the company, but he also sees their first language is not English. Aur un sab ki jo hai jo first language hai wo English nahi hai. The aim behind hiring from different culture and background was to expand their business in the global market. Aur unka jo maqsad hai, they are expanding their business into the international market, ke wo international market ke andar apna business badhana cha rahe hain, so that they are hire the employee from 5 different countries. So that the why it is necessary to have employee fulfillment in other language, wo baki zubanon ke andar fulfillment hai. Marketing manager and other higher official perceived this hiring a misfit because they believe that this much diverse force will create hindrance instead of creating benefit. Ye hame case diya gaya. After reading this case, we have to answer the two questions. First question kya hai, by keeping in mind the above scenario, point two possible issues that will arise due to specific difference. Do points humne likhne hain that will create difference between employees, ke jo employees ke andar difference. Aur second question hai, decision of HR manager to hire a diverse workforce would be fruitful in long run. ke ye jo matlab hai ke 5 different countries se usne logon ko hire kiya, that will be fruitful, that will be beneficial for the company. हमने इस स्टेटमेंट को डिफाइन करना इन अ लॉन्ग रन. डिफाइन दिस स्टेटमेंट्स टू बी ट्रू, कि ये ट्रू है. ये है दोस्तों हमारा केस और आगे दो रिक्वायरमेंट्स दी गई हैं. इन रिक्वायरमेंट्स केस पढ़ने के बाद हमने इन रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करना है. आगे क्वेश्चन जो है फर्स्ट, उसका सोल्यूशन के हवाले से मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं कि दीज आर सम डिफरेंसेस दैट या दीज आर सम इश्यूज दैट द कंपनी में फेसेस. वो कौन से इश्यूज हैं जो कंपनी मतलब फेस करेगी. इसमें सबसे पहला जो है वो कल्चरल डिफरेंस, बिकॉज द 5 कंट्रीज हैव डिफरेंट कल्चर एंड डिफरेंट बैकग्राउंड और द एचआर मैनेजर विल हायर देम. वो मुख्तलिफ कल्चर से बिलोंग करते हैं क्योंकि हर कंट्री का जो कल्चर है इज डिफरेंट फ्राम वन कंट्री टू एन अदर कंट्री. वो एक कंट्री से दूसरे कंट्री में डिफर करता है, ठीक है. इसी तरह जो है हमने जो सेकंड पॉइंट पर लिखा है वो लैंग्वेज डिफरेंस है. इफ़ दे आर हायरिंग पर्सन फ्रॉम वन पर्सन फ्रॉम चाइना एंड वन पर्सन फ्रॉम जापान एंड वन पर्सन फ्रॉम मिस्र या वन पर्सन फ्रॉम सऊदी अरेबिया, तो द लैंग्वेज ऑफ दीज पर्सन आर डिफरेंट विद ईच अदर, के उनकी जो लैंग्वेज है वो डिफरेंट है. जो चाइना से बिलोंग करेगा वो चाइनीज बोलेगा, जो सऊदी अरेबिया से बिलोंग करेगा वो अरेबिक बोलेगा, जो कहीं और से बिलोंग कर रहा है इट में भी जो है वो कोई और लैंग्वेज हो, ठीक है. अगर कोई इटली से है तो वो इटालियन बोलेगा. तो ये भी एक इशू हो सकता है कंपनी के लिए व्हेन दे आर हायरिंग देयर एम्प्लॉयज फ्रॉम 5 डिफरेंट कंट्रीज. तो 5 मुख्तलिफ ज़बानों के लोग हो सकते हैं. तो अगली जो बात मैंने लिखी थर्ड पॉइंट, ये नॉर्म्स डिफरेंस हो सकते हैं, उनकी वैल्यूज डिफरेंस हो सकती हैं, कि एक चीज़ जो है वो किसी के लिए वैल्यूएबल हो और दूसरे एम्प्लॉय के लिए वो वैल्यूएबल ना हो, तो ये नॉर्म्स का भी डिफरेंस हो सकता है. यहाँ पे दोस्तों मैंने 3 मतलब पॉइंट्स लिख दिए हैं दैट द जो है वो कंपनी के लिए इशू क्रिएट कर सकते हैं. तो इन 3 में से हमने 2 लिखने हैं, आप कोई से भी 2 जिस पे आप बहुत अच्छी डिटेल लिख सकते हैं वो 2 आप ऐड कर लीजिए. और इसी तरह ये तो था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन. और सेकंड क्वेश्चन जो है
वो यहाँ पे था कि आइदर द डिसीजन ऑफ एच आर मैनेजर विल बी बेनिफिशियल फॉर द कंपनी इन लॉन्ग रन, आइदर द डिसीजन ऑफ एच आर मैनेजर विल बी नॉट बेनिफिशियल फॉर द कंपनी या नॉट फ्रूटफुल फॉर द कंपनी. इस ज़मन में हमने बात करनी है कि दिस स्टेटमेंट विल बी ट्रू और फॉल्स, कि ये स्टेटमेंट ठीक है या. तो इसमें मैंने नोइंग कल्चर लिखा है, नोइंग लैंग्वेज लिखा है, ठीक है. द कंपनी वांट्स टू एक्सपेंड देयर बिजनेस इंटरनेशनली, वो अपना जो बिजनेस है वो इंटरनेशनली एक्सपेंड कर रही है, ठीक है. तो उसके लिए उसने 5 डिफरेंट कंट्री से लोगों को हायर किया. दैट विल क्रिएट अ बेनिफिट फॉर द कंपनी इन द लॉन्ग रन बिकॉज द ईच पर्सन इज नो अबाउट द कल्चर ऑफ दैट कंट्री, वो उस कंपनी के कल्चर को समझता है. ईच पर्सन इज नो द लैंग्वेज ऑफ दैट कंट्री, वो उसकी लैंग्वेज को समझता है. और जब कोई भी बंदा जो है उस कंट्री की मतलब लैंग्वेज को समझता है और कल्चर को समझता है तो दे कैन एक्सपेंड द बिजनेस ऑफ दैट कंपनी. दे विल हेल्पफुल टू ग्रोथ ऑफ द कंपनी, वो कंपनी के ग्रोथ के लिए भी हेल्पफुल हो सकता है. तो हम कह सकते हैं कि जो एचआर ने डिसीजन लिया है टू हायर द डाइवर्स वर्क फोर्स, मतलब डिफरेंट कंट्री से बिलोंग कर रही है, तो इसलिए ये वो फ्यूचर के अंदर उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है. दोस्तों ये थी हमारी असाइनमेंट. सबसे पहले हमें केस दिया हुआ है, हमने उस केस को पढ़ा, फिर हमें दो रिक्वायरमेंट्स हैं, दो रिक्वायरमेंट्स के हवाले से मैंने बात की है. तो आप इनकी थोड़ी थोड़ी डिटेल खुद लिख लीजिए और उम्मीद है कि इससे आपको काफ़ी आइडिया मिलेगा. वैसे भी अगर हम केस पढ़ें तो उसके अंदर यहाँ पर मैंने रेड कलर से हाईलाइट भी कर दिया, केस के अंदर जी में लिखी हुई हैं, मैंने भी सेम वही उठाई हैं. देखें यहाँ पे लिखा हुआ है फर्स्ट लैंग्वेज इज नॉट इंग्लिश, के फर्स्ट प्रॉब्लम ही यही हो सकता है कि जो हायर कर रहा है एचआर मैनेजर डिफरेंट कंट्री से लोगों को, उनके जो फर्स्ट लैंग्वेज है दैट इज़ नॉट इंग्लिश, तो इट विल क्रिएट अ प्रॉब्लम फॉर दैट कंपनी. वो कंपनी के लिए इशू भी बन सकती है, प्रॉब्लम भी क्रिएट कर सकती है. और दूसरा इसमें मैंने हाईलाइट किया हुआ है डिफरेंट कल्चर एंड डिफरेंट बैकग्राउंड, तो ईच पर्सन इज बिलोंग टू डिफरेंट कल्चर, वो उस कंट्री के कल्चर को समझता है जहाँ से वो बिलोंग करता है, तो ये भी एक कंपनी के लिए प्रॉब्लम हो सकता है. और सेम यही जो चीज़ें हैं आगे चल के कंपनी के लिए बेनिफिशियल भी हो सकती हैं, कि जो चाइना वाला बंदा है वो चाइनीज समझता है तो ये कंपनी के लिए एक एज है इफ़ दे वांट टू एक्सपेंड देयर बिजनेस इन चाइना. और अगर एक कोई और बंदा जो इटली से बिलोंग करता है, इट विल आल्सो हेल्पफुल द कंपनी, वो कंपनी के लिए हेल्पफुल है बिकॉज दे नो द इटालियन लैंग्वेज, वो उनकी कम्युनिकेशन और वो सारी चीज़ों को समझता है. तो आप इस केस को ही पढ़ें, इस केस के अंदर ही जवाब दिया हुआ है, तो आप इसे असाइनमेंट बनाइए. ये थी दोस्तों हमारी असाइनमेंट MGT501 ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के हवाले से. उम्मीद है आप लोगों को आइडिया मिल गया होगा और आप लोग अपनी असाइनमेंट बना लेंगे. थैंक यू वेरी मच दोस्तों, मेरा चैनल देखते रहिए. जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से सब्सक्राइब करें. थैंक यू वेरी मच दोस्तों, मोहसिन भाई को इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफिज़.